And with that, let's now talk about the election results of Himachal Pradesh, where Congress has managed to emerge victorious. Now, all eyes are set on who will be the new chief minister of the Hill State. According to sources, the state party president and ex-chief minister Veerbhadra Singh's wife Pratibha Singh is being considered as a key front runner for the chief ministerial post, closely followed by former party chief Sukhvinder Singh Sukhu and outgoing CLP leader Mukesh Agnihotri. Meanwhile, observer Rajiv Shukla has also made it clear that the high command of Congress will be taking a decision after consulting the winning MLAs. Rajiv Shukla will have a one-on-one meeting with all the newly elected MLAs today at 3 p.m. Sources also told CNN News 18 that lobbying has already begun among the CM contenders. Contenders are in touch with newly elected MLAs as well. In the meantime, let's also play out what Pratibha Singh has to say. क्या मैं भावी मुख्यमंत्री से बात कर रहा हूँ हिमाचल प्रदेश की? Just won the elections. The whole results are not fully out. Let the whole election results be out. Then whatever the people who have won the election, they say that will be conveyed to the high command, and what high command takes a final decision, that will be acceptable to all. Ma'am, what do you think went in your favor? I think old pension scheme, and we said we'll help the women also, and we'll give employment to the youth also. So there were many factors which appealed to the people, and they said ki we will vote for the Congress. We have to all get together, all people who are elected, and then they decide what to take a further action. कांग्रेस की जीत की वजह क्या लग रही? मेरे नेता राहुल गांधी ने आज से 5 साल पहले मुझे एक जिम्मा दिया था कि आपको हम विधायक दल का नेता बना रहे हैं, एक परिवर्तन कर रहे हैं, आपको हम विधायक दल का नेता बना रहे हैं, हम 5 साल आपको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेंगे, लेकिन 5 साल के बाद हमें सरकार चाहिए और आपने कोई समझौता नहीं करना है। हमने कोई समझौता नहीं किया। जब एक विश्वसनीयता का लेवल कॉन्स्टिट्यूएंसी में कायम हो गया तो मेरे नेताओं ने चुनाव लड़ा और हम जीत गए। क्या मेरी आने वाले मुख्यमंत्री से बात हो रही है? मुख्यमंत्री की तैयारी आप कर रहे हैं? आप वो जिम्मा अगर हाईकमान आपको देती है तो पूरी तरह से तैयार हैं वो जिम्मा संभालने के लिए? हमने अपना काम कर दिया, जो बाकी का काम है हाईकमान के विवेक पे, उनके विजन पे, वो क्या सोचते हैं वो फैसला उनको करना है। सुखू साहब, एक बड़ी जीत किस तरह से देखते हैं? कांग्रेस की जीत 5 साल बाद जो है वो नजर आ रही है। देखिए, मैं सबसे पहले तो हिमाचल की जनता का धन्यवाद देना चाहता हूं कि हिमाचल की जनता ने जिस तरह पूर्ण बहुमत की सरकार हिमाचल प्रदेश में मनाई है, और उसके लिए हिमाचल की जनता का धन्यवाद देना चाहता हूं। दूसरी बात, जिस तरह प्रियंका गांधी जी ने सोलन में पहली रैली करके अपनी इच्छा जाहिर कर दी थी, पूरे प्रदेश में उन्होंने रैलियां की थी, उसके कारण आज लोगों में उत्साह भी है और कांग्रेस पार्टी की यहाँ जीत निश्चित हुई है। हिमाचल एक हिंदू राज्य है, 97% हिंदू रहते हैं यहाँ। हिंदुत्व की विचारधारा को क्यों, जिसका प्रतीक भारतीय जनता पार्टी अपने को मानती है, आज उस विचारधारा को क्यों धक्का दिया गया? क्योंकि ये विचारधारा इंसानियत की विचारधारा है। उस विचारधारा ने आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार को पूरा सत्ता से बेदखल कर दिया गया। मेरा ये मानना है ये हिमाचल की जनता की जीत है। प्रियंका गांधी की रणनीति इसमें काम आई और प्रियंका गांधी जी की रणनीति के कारण आज हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी जीती है। आई वांट टू आस्क, लाइक व्हाट वेंट इन योर फेवर, इन कांग्रेस फेवर? द पीपल ऑफ हिमाचल प्रदेश हैव रिपोज्ड फेथ इन अस, फॉर विच देर आर अ लॉट ऑफ फैक्टर्स। फर्स्टली, इट इज द रेंटलेस कैंपेन of Shrimati Priyanka Gandhi Vadra, who campaigned in the entire state. And secondly, the entire high command leadership, state leadership, Pratibha Singh ji, who is our state president, she worked tirelessly. All other leaders also worked tirelessly. The various issues which we had raised, particularly OPS, which was a very important issue, the 1500 pension that we had promised to the women in the state, which we will be delivering on. We are very strong on the ground. The people of the state are with us. And we are not the ones who will be sold for a few rupees. We stand with the ideology of Congress party. Pratibha ji is one of the contender for the CM post. The question is that she is an MP. While in case she is going ahead with the particular post, she'll be needing one vacant seat as well. So who do you think will be vacating a seat for her?
I will volunteer. If it comes to that, why not? You are ready to vacate the seat for Pratibha ji? If it comes to that, we will take a call. And if it comes to that, yes, we will take a call about it. वो एक बड़ी चुनौती बन रहा है कांग्रेस के लिए। देखिए, सबसे पहले तो मैं हिमाचल की जनता को बधाई देना चाहता हूँ कि कांग्रेस पार्टी की शानदार वापसी हुई है। और जहाँ तक नेतृत्व की बात है, नेतृत्व को लेकर कोई लड़ाई नहीं है। हमारे जो राष्ट्रीय प्रवेशक यहाँ नियुक्त हुए हैं, हुड्डा साहब और जो मुख्यमंत्री हैं छत्तीसगढ़ के, बघेल साहब, वो आ रहे हैं। हमारे प्रभारी भी आ रहे हैं। वो पार्टी के तमाम विधायकों से और पार्टी के सभी नेताओं से बात करेंगे और उसके बाद जो चर्चा होगी, उस चर्चा जो भी रिपोर्ट निकल के आएगी वो पार्टी आला कमान से तय होगी, चर्चा होगी, और जो भी फैसला होगा वो पार्टी आला कमान को लेना है, क्योंकि उनका विशेष अधिकार। प्रतिभा जी से आप मिलने आए थे, क्या ये भी अब संभावना है कि लोग जो है धड़े देख रहे हैं दोनों साइड? नहीं, कोई धड़े नहीं है, कोई धड़े नहीं है, सब लोग इकट्ठे हैं, सब मिलजुल के करेंगे। और मेरी एक बात मुझे और कहनी है कि मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ये वक्त महत्वाकांक्षा का नहीं है, क्योंकि जनता ने एक जिम्मेवारी जो कांग्रेस पार्टी को सौंपी है उन जिम्मेवारियों पे हमें खड़ा होता है। सर, वन राइट रेजोल्यूशन पास होने वाला है मीटिंग में, ये मापदंड हमारे जो प्रवेशक यहाँ आएंगे वो तय करें। कितने बजे मीटिंग है? अभी मेरे ख्याल से तीन बजे का टाइम तय है। ऑलराइट, सो बाय 3 PM वील बी हैविंग अ मीटिंग ऑफ न्यूली इलेक्टेड MLAs एंड नेशनल ऑब्जर्वर्स आर कमिंग फ्रॉम दिल्ली। दिस इज व्हाट मिस्टर कुलदीप इज सेइंग एंड दीज ऑब्जर्वर्स विल बी हैविंग अ वर्ड विद ऑल द MLAs एंड दीज MLAs विल फर्दर डिसाइड देयर फेस। दिस इज व्हाट द MLA हैज टू से। विद कैमरा नीरज, दिस इज आकाश शर्मा फॉर CNN न्यूज 18। बैठक है सर, आप लोग के विधायक दल की बैठक कब होगी सर? अब वो तय करेंगे, पहले विधायक सब सर्टिफिकेट लेकर पहुंचेंगे चंडीगढ़, फिर वहां से तय करेंगे। और आप लोग उम्मीद से इतने अच्छे नतीजे की जो नतीजे अभी तक आए? हाँ, बहुत अच्छे नतीजे आए हैं और हमें लगता है कि हिमाचल की जनता ने भरपूर सहयोग दिया। मैं कांग्रेस कार्यकर्ता हूँ, हिमाचल की जनता का धन्यवाद करता हूँ। प्रियंका जी ने बहुत पूरा उनका श्रेय है, उन्होंने बहुत अच्छा कैंपेन किया वहाँ पे। नहीं, अभी तो चंडीगढ़ में विधायकों को पहुंचने के काम, हमारे ऑब्जर्वर्स आ रहे हैं, बघेल साहब वहाँ पहुंच रहे हैं, हुड्डा जी पहुंच रहे हैं, उनके पहुंचने के बाद हम लोग विचार विमर्श करेंगे। विधायक भी रात तक या कल सुबह तक आ जाएंगे, उनसे विचार विमर्श। आखिरी सवाल सर, चेहरा कौन होगा मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर? वही मैंने कहा, विचार विमर्श करने के बाद हाईकमान तय करेगा।